हेलो गाइस, अपना ज्ञान में आपका स्वागत है दोस्तों। मेरा नाम है प्रवीण राठौड़। हम देखेंगे कि बैटरी का कनेक्टर टूट गया तो क्या करें। देखेंगे हम। देखिए गाइस, ऐसे टूट गया था कनेक्टर। हम इसको कैसे फिक्स करें हम देखेंगे आज। हम इसको रख लेते हैं ठीक से। हमने रख लिया। पेस्ट लगा के इसको पूरा क्लीन कर लेते हैं और उस कनेक्टर को भी क्लीन कर लेते हैं। इसको सोल्डर गन से पूरा पेस्ट लगा के इसको क्लीन कर लेते हैं। इसको क्लीन लेड लेते हैं थोड़ा। लेड ले लेते हैं। इसको अच्छे से पूरा क्लीन कर लेते हैं। इसको क्लीन कर लेते पूरा। देखिए गाइस, हम इसको क्लीन कर लेते हैं सोल्डर से। लेड लेके क्लीन कर लेते, पूरा क्लीन होना चाहिए। हमने क्लीन कर लिया और लेड भी लगा दिया, देख सकते हैं आप। हम इसको ब्लर मशीन से बैठाएंगे। इसको क्लीन कर लेते हैं अच्छे से। देख सकते हैं आप गाइस, सामने मैंने ब्लर गन चालू कर लिया। इसको हार्ड से क्लीन करते हैं इसको। करके बैठा देंगे। बैठा लेते हैं अभी। हमारे कनेक्टर बैठ गई। आप देख सकते हैं बिल्कुल बैठ चुकी है। आपको दिखा देता हूँ कनेक्टर को बिठा के। देखिएगा बिल्कुल बैठ गई। चार्जिंग लगा के दिखा देता हूँ आपको।
देख सकते हैं आप गाइस, चार्जिंग हो रही है, हमारी सक्सेसफुल हो गई। सो लाइक और फॉलो कर दीजिएगा गाइस। ऐसे ही अच्छे अच्छे बैटरी कनेक्टर और बहुत सारी रिपेयरिंग का वीडियो बनाते रहता हूँ मैं। सो आपको नोटिफिकेशन ऑन होने तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिएगा गाइस। सो ऐसे ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा गाइस। सो हम बैटरी को निकाल लेते हैं और बैटरी को चार्ज कर लेते हैं थोड़ा बैटरी बूस्टर पे डाल के। सो हमारे बैटरी बूस्टर पे बैठ गई बैटरी।